हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यू व्लॉग। कैसे हो सब लोग? आज देखा वेदर कितना है। कल शाम को तो बारिश आई हुई, रात तक 3 बजे तक बारिश शुरू हुई, अभी रुकी हुई है। वेदर इतना अच्छा हो गया आज, रात को बहुत हाँ, देखो हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई। अभी कुछ घंटे में कोई नहीं था, अभी ये बारिश हो रही है। देखो अब रुक गई। देखो अभी अभी बारिश हुई है, ऐसा हाल हुआ है। आज बारिश आ रही है, जा रही है, आज तो रुकी ही नहीं रही। अभी धूप निकली हुई है, लेकिन बारिश आ रही है। देखो मस्त व्यू आ रहा है। अभी बजे है शाम के 6:45 है, लेकिन बारिश लगातार आज दिन शुरू ही है। देखो यह बारिश ना अभी रुकी है, अभी आ जाएगी।
पंछिया की आवाज आ रही है, सुनो। पैरट बोल रहे हैं। इसमें से बोल रहे हैं, इस पेड़ में है। गाइस व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल मिलते हैं नए व्लॉग में।